गाड़ी के अंदर चले गए। ये क्या यार, वो बच्चा गाड़ी के सामने क्या कर रही है, मुझे उसे बचाना होगा। हाँ हाँ सर, मैं आ रहा हूँ, आप सिर्फ 2 मिनट रुकिए। अरे यार, ये बोल तो बहुत अंदर चले गए। अरे बाप रे, आंटी को रोकना होगा। आंटी आंटी रुको रुको, वरना बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा। हाँ, ये कुत्ता कहाँ से आ गया? अब वैसे मैं लेट हो रहा हूँ, ऊपर से ये कुत्ता मेरा लेट करा रहा है। एक कुत्ते भाग जा यहाँ से, दिखाई नहीं देता। अरे बाप रे, ये बच्चा यहाँ पे क्या कर रही है? अरे बेटा जल्दी यहाँ से बाहर निकल, तू यहाँ पे क्या कर रही है? आंटी मेरी बॉल अंदर फंस गया है। अच्छा बेटा, मैं देता हूँ तुम्हारा बॉल, ये लो। थैंक यू आंटी। दोस्तों मुझे भी लाइक सब्सक्राइब कर दो ना, मैं सबका मदद करता हूँ।